बलगम और खांसी में सबसे फायदेमंद सिरप कोडोडेक्स सिरप है, जो कि इसकी कीमत है 120 रुपये, और ये आपको मेडिकल में 100, 107, 110 रुपये में मिल जाएगा। 100 ml का पैकिंग है। बहुत अच्छे से परफेक्ट दवा है। अगर आपको ऐसा प्रॉब्लम होता है बलगम खांसी का, तो ये दवा लें। बहुत ही अच्छा दवा है। और दवा पीने के बाद आधा घंटा तक पानी ना पिए। ये दवा बहुत अच्छे से असर करता है। और इसको पीना कितना है, 5 ml। ढक्कन में कंटेनर लगा रहता है, उसी कंटेनर में 5 ml डालकर पी सकते हैं। बहुत ही बेहतरीन दवा है। और ये दवा लेने से पहले अपने डॉक्टर से, आसपास के नज़दीकी जो भी डॉक्टर हैं, उनसे सलाह लेके ही ये दवा पिए। मैंने तो लिया था, मुझे बहुत अच्छा फ़ायदा किया, इसके लिए मैंने सोचा इस पे एक वीडियो बना देता हूँ, ताकि आप लोग तक ये दवा जो है पहुँचे। काफ़ी बेहतरीन दवा है बलगम और खांसी के लिए।